Hello everyone and welcome back to my channel. Today we are black place, not black. Let's play the game Handcraft. दोस्तों मैं आज आपको सिखाऊंगा कि अगर आपकी लाइफ कम होती है, आपके हार्ट्स कम हो जाते हैं, तो आप उसे बढ़ाने के लिए क्या करेंगे। सिंपल ट्रिक है। आप क्या करना है, या तो आप काऊ पिग हैन ये सब जितने भी एनिमल हैं, सिवाय शिप के, ये सबसे हमें मीट मिलता है। चलिए दोस्तों, पहले हम पकाएंगे फिर उसे खाएंगे। तो फिर चलिए दोस्तों, अब हमें खाया जाए। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर आप देखिए, जो मैंने अभी खाना पकाया वो मुझे मिल चुका है। देखिए, या तो वो ये है या तो ये, और या फिर वो चिकन भी हो सकता है। वैसे मैं आपको चिकन खा के दिखाऊंगा। देखिए, अब मुझे देखिए कि मेरा लाइफ बढ़ चुका है। ठीक है, तो दोस्तों प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड share this video. Thank you for watching this video.